हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू गेट बेस्ट। आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया था कि नोकिया का अनबॉक्सिंग करने जाएंगे, ओल्ड फ़ोन नोकिया का। तो ये ओल्ड फ़ोन है नोकिया का C5-03। तो ये शॉपक्लूज से रिफर्बिश्ड गुड कंडीशन में था। तो चलिए, इसके साथ मुझे ब्लूटूथ फ्री देने का कहा था। देखते हैं अंदर क्या है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम खोल लेंगे। ये मैंने खोला। इसके अंदर से सबसे पहला चीज ब्लूटूथ, वीवो ब्लूटूथ। हाँ, ब्लूटूथ तो इन्होंने दिया है। चलिए ब्लूटूथ का अनबॉक्सिंग बाद में करेंगे। सबसे पहले हम लोग अपने फ़ोन को देख लेते हैं। ये रहा वो फ़ोन का डब्बा, रिफर्बिश्ड फ़ोन का डब्बा C5-03। सबसे पहले इसको खोल लेते हैं हम लोग। ये रहा। बहुत छोटा सा डब्बा दिया है, पता नहीं इसके अंदर कैसे है। तो इस तरह इसके अंदर है फ़ोन। तो ये रहा हमारा फ़ोन। देखने से तो ठीक लग रहा है, कंडीशन ठीक ही ठाक है। चलिए इसको भी साइड में रख सकते हैं। देखते हैं बॉक्स में क्या क्या है। चार्जर ही होगा क्या? ये ओरिजिनल है? ये नोकिया का ओरिजिनल चार्जर तो दिया, लेकिन यूज्ड है, यानी कि ओरिजिनल का यूज्ड चार्जर है, ओरिजिनल नोकिया का। तो उसको साइड कर देते हैं और देखते हैं बैटरी अंदर में और क्या क्या है। बस एक बैटरी है नोकिया, वो भी इसी की यूज्ड, यानी ये रिफर्बिश्ड नहीं, यूज्ड है। रिफर्बिश्ड उन्होंने कहा था, पर यूज्ड भेजा है। तो डब्बा को साइड करते हैं और अंदर कुछ नहीं, बस एक बिल। चलिए फिर अब साइड करते हैं। अब जब तक मैं इसमें बैटरी डाल के देख लेता हूँ। तो ये हम लोग ने बैटरी डाल लिया है और ये फ़ोन हो गया है ऑन। देखने में तो ठीक ही लग रहा है। तो ये हो गया है फ़ोन सेट। स्क्रीन डिस्प्ले, मुझे लग रहा है कि डिस्प्ले को चेंज किया गया है, डिस्प्ले ओरिजिनल नहीं है। तो ये शॉपक्लूज की क्वालिटी है। तो जैसा कि यहाँ पे भी लग रहा है कि पीछे मे भी ओरिजिनल हो, लेकिन मुझे तो शक है इसमें। ये था पहला शॉपक्लूज जिसमें का रिफर्बिश्ड प्रोडक्ट जो मैंने मंगाया। वैसे परफॉर्मेंस तो ठीक दे रही है, स्क्रीन टच में प्रॉब्लम है, बाकी फ़ोन इज़ प्रीटी नाइस, लुक्स ठीक है। अब चलिए हम लोग कर लेते हैं ब्लूटूथ की अनबॉक्सिंग, क्या कि ब्लूटूथ कैसा मिला हम लोग को। इसको साइड। अब आए ब्लूटूथ के बारे में। चलिए सब कर लेते हैं। तो ये दिया है ब्लूटूथ वीवो का। लेट्स सी। तो ये मिला हमें अंदर से। ये तो ओरिजिनल वीवो का दिया है। अबाउट डाटा, नो डाटा केबल, ओनली ब्लूटूथ। जैसा उन्होंने कहा था कि हम ब्लूटूथ देंगे, सिर्फ ब्लूटूथ दिए, उन्होंने डाटा केबल भी नहीं दिया। तो ये थी स्नैपडील की, सॉरी शॉपक्लूज की
शॉपक्लूज की रिफर्बिश्ड प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग जो है नोकिया की। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।